एक छोटे से रंग बिरंगे शहर में एक नटखट सी बिल्ली रहती थी। उसका नाम था मिन्नी। मिन्नी सफेद रंग की थी और उसकी आंखें नीली नीली चमकती थीं। उसे सबसे ज्यादा शरारत करना और नए नए कारनामे करना पसंद था। एक दिन मिन्नी ने देखा कि पार्क में सब जानवर उदास हैं। कारण ये था कि उनका पसंदीदा खेल का झूला टूट गया था। मिन्नी ने सोचा, मैं कुछ